मर्तबा शम्सुल मशाइख का। बताएगा कोई क्या मर्तबा, नबी शम्सुल मशाइख के, खुदा शम्सुल मशाइख का। फैजाने शम्सुल मशाइख। बस एक झलक, एक झलक। क्या बात। दिस पर्सन इज फैजाने शम्सुल मशाइख। अल्लाह का शुक्र है कि जिस पे फैजाने शम्सुल मशाइख हो जाए, वो अगर जर्रा है तो सूरज होता था। अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखिए कि नूरे मुजस्सम भाई कैसा पढ़ते हैं, वो आपको बताने की जरूरत नहीं है। मैं कैसा पढ़ता हूँ, इनसे तो बेकार ही पढ़ता हूँ। मैं पढ़िए आप कहाँ पढ़े? अरे दोनों पढ़े तो क्या पढ़े? अच्छा एक शेर आगे। अगर फैजान लेना है मोहब्बत से इन्हें देखो, यहाँ है लाडला जलवानुमा शम्सुल, यहाँ है लाडला जलवानुमा। अब असद भाई जो कलाम शुरू करें। यहाँ है लाडला जलवा, यहाँ है लाडला जलवा नुमा शम्सुल मशाइख का, यहाँ है लाडला जलवा। देखिए चूंकि हर मतलब जितने भी शोराए कराम आए सबों की शिरकत जरूरी है। चूंकि इन्होंने जो है नात के अशार पढ़े सुना दिया इन्होंने, लेकिन मनकबत के अशार नहीं सुनाए। तो अरे भाई अपना हटा लो, चूंकि कलाम इनका है। अब इनके वक्त में जो इनाम आएगा वो भी इनका होना चाहिए। घटाएगा कोई क्या मर्तबा शम्सुल मशाइख का, बताएगा कोई क्या मर्तबा, नबी शम्सुल मशाइख के, खुदा शम्सुल मशाइख का। नबी शम्सुल मशाइख के, खुदा शम्सुल मशाइख का, नबी शम्सुल मशाइख के, खुदा शम्सुल मशाइख का। करम कुछ ऐसा है इस पर हजरत तेगेली का है, करम कुछ ऐसा इस पर हजरत तेगेली का है। चलेगा ता कयामत हाँ, चलेगा ता कयामत हाँ, चलेगा ता कयामत सिलसिला शम्सुल मशाइख का, चलेगा ता कयामत सिलसिला। हमारा बाल बाका कोई दुश्मन कर नहीं सकता, हमारा बाल बाका कोई दुश्मन कर नहीं सकता। हमारे सर पे है साया, हमारे सर पे है साया, सदा शम्सुल मशाइख का, हमारे सर पे है साया, सदा शम्सुल मशाइख का। हमारे सर पे है साया सदा शम्सुल मशाइख का, हमारे सर पे है साया सदा शम्सुल मशाइख का। यकीनन लेके जाएगा यही तो हमको जन्नत में, यकीनन लेके जाएगा यही तो हमको जन्नत में। न छोड़ेंगे न छोड़ेंगे कभी हम रास्ता शम्सुल मशाइख का, न छोड़ेंगे कभी हम। सिपाही दीन अहमद के यहाँ तैयार होते हैं, सिपाही दीन अहमद के यहाँ तैयार होते हैं। खुदा रखे सलामत मदरसा मशाइख का, खुदा रखे सलामत मदरसा
का खुदा रखे सलामत मदरसा शमसुल मशाइख का। मक्ता पढ़िए, ईमानदारी के साथ। इनायत ऐसी है इजहार इन पर आला हजरत की। सुभान अल्लाह। देखती रहती है दुनिया रास्ता मिलता नहीं, रोज रोज ऐसा मुजाहिद बाखुदा मिलता नहीं। इनायत ऐसी है इजहार इन पर आला हजरत की। जलेगा आंधियों में भी, जलेगा आंधियों में भी, जलेगा आंधियों में भी दिया शम्सुल मशाइख का। जलेगा आंधियों में भी दिया का, जलेगा आंधियों में भी। वो अपना एंडिंग अपना एंडिंग। जलेगा आंधियों में भी दिया शम्सुल मशाइख का। हज़रात, बहुत खूबसूरत आज का मुशायरा, आज का जलसा। आला हजरत का तराना जब सुनाएगा दीवाना, आला हजरत का तराना जब सुनाएगा दीवाना, सुन के सुन्नी मचलता रहेगा। आला हजरत का डंका बजेगा, आला हजरत का डंका बजेगा। नाम अहमद रजा जिसको प्यारा नहीं, नाम अहमद रजा जिसको प्यारा नहीं, ऐसा बकलोल हमको गवारा नहीं। आला हजरत का जिस लब पे नारा नहीं, चाहे कुछ भी हो लेकिन हमारा नहीं, चाहे कुछ भी हो लेकिन हमारा नहीं। चाहे हो कोई वहाबी, चाहे हो कोई गुलाबी, उससे रज़वी हमेशा लड़ेगा। आला हजरत का डंका बजेगा। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्अ बज़्म में हिदायत पे लाखों